बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम जी, क्या हाल चाल है आपके। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो आज जो मज़ेदार सी रेसिपी मैं आपके लिए लेके आई हूँ वो है जिंगर फ्राइज़, जो कि बहुत ही मज़े के तैयार होते हैं। तो चलें जी आज की मज़ेदार सी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो जिंगर फ्राइज़ बनाने के लिए आपको सबसे पहले 3 अदद आलू लेने होंगे। तो यहाँ पे मैंने आलू ले लिए हैं 3 अदद दरमियाने साइज़ के। आलू का छिलका आपने उतार लेना है और इसके बाद आपने इसे फ्राइज़ की शेप में काट लेना है। तो यहाँ पे देखें जैसे मैंने ये काटे हैं, इस तरह से आपने फ्राइज़ की शेप में काट लेने हैं। इसके बाद आपने इसे धो के साफ़ पानी में डाल लेना और आधा चम्मच नमक इसके अंदर शामिल करके इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है ताकि नमक इसके अंदर रच जाए। तो यहाँ पे फर्स्ट स्टेप हमारा डन हो गया। इसके बाद आपने कोई भी बाउल ले लेना है और इसके अंदर आपने यहाँ पे मैदा शामिल कर देना है आधा कप के बराबर। तो ये शामिल करने के बाद यहाँ पे आपने मसाला जात ले लेने हैं, जिसमें आपने सुर्ख मिर्च ले लेनी है दादड़ी कुटी हुई आधा चम्मच, हल्दी आधा चम्मच, नमक आधा चम्मच, सुर्ख मिर्च का पाउडर आधा चम्मच, अजवाइन आधा चम्मच। तो ये तमाम मसाला जात हम ये मैदे के अंदर शामिल करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आपने इसके अंदर पानी शामिल करना है और इसका एक पेस्ट तैयार कर लेना है। पेस्ट की कंसिस्टेंसी इस तरह की होनी चाहिए कि ये ना ही ज़्यादा पतला हो ना ही ज़्यादा ये गाढ़ा हो। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इस तरह का आपने इसका पेस्ट तैयार कर लेना है। तो अब आपने ये करना है कि जो फ्राइज़ से आपने उसका पानी सारा निकाल देना है और इसके बाद ये फ्राइज़ इसके अंदर शामिल करने हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि ये तमाम मसाला इसे अच्छी तरह से लग जाए और इसका फ्लेवर इसके अंदर अच्छी तरह से आ जाए। तो जी जैसा कि आप देख सकते हैं इसे अच्छी तरह से ये मिक्सचर लग गया है। तो हम इसके साथ इसकी कोटिंग करके मैदा ले लेंगे एक साइड पे। सिंपल आपने मैदा ले लेना है और अच्छी तरह से आपने ज़्यादा मैदा लेना है ताकि इसकी अच्छी तरह से कोटिंग इसको हो सके। तो आपने दबा दबा के हाथों से इसके है ना कोटिंग करनी है ताकि इसकी अच्छी तरह से कोटिंग इसको हो जाए। तो आपने अच्छी तरह से इसे दबा के इसकी कोटिंग करके इसे साइड पे रखते जाना है। इसी तरह से आपने ये तमाम फ्राइज़ की कोटिंग इस तरह से कर लेनी है। तो चलें जी हम बाकी फ्राइज़ की भी कोटिंग अच्छी तरह से कर लेते हैं। तो चलें जी जैसा कि मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स देख सकते हैं हमने सारे फ्राइज़ की कोटिंग अच्छी तरह से कर ली है। तो चलें जी यहाँ पे हम फ्राई करने के लिए ऑयल ले लेंगे। ऑयल को आपने अच्छी तरह से गर्म कर लेना है। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा तो हम इसके अंदर फ्राइज़ शामिल कर लेंगे। फ्राइज़ को आपने एक एक करके शामिल करना है और इसके बाद आपने इसे फ़ौरन हिलाना नहीं है। थोड़ी देर के लिए आपने इसे पकने देना है 1 से 2 मिनट के लिए स्लो फ्लेम के ऊपर। उसके बाद आपने इसे फ्राइज़ को हिलाना है। ये जिंगर फ्राइज़ बहुत ही मज़े के तैयार होते हैं। आप KFC और मैकडॉनल्ड्स के फ़्राइज़ को भूल जाएंगे, इतने मज़े के ये तैयार होते हैं। तो एक बार आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको ये ज़रूर पसंद आएगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कितने मज़े के ये फ़्राइज़ लग रहे हैं और इसकी कोटिंग कितनी अच्छे से हुई है। तो ये इतने मज़े के खाने में भी लगते हैं, तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलें जी जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे मज़ेदार से जिंगर फ्राइज़ तैयार हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये आज की मज़ेदार सी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली तमाम मज़ेदार सी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अल्लाह ताला आपको बहुत सारी खुशियाँ अता करे, आपके रिज़्क़ में ढेरों ढेर बरकत अता करे, आपको मक्कातुल मुकर्रमा और मदीनातुल मुनव्वरा की हाज़िरी नसीब करे। आमीन सुम्मा आमीन। तो मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलती हूँ आपसे एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ एक और नई वीडियो में। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।